ये अभी हम लोग नैना पीक पे हैं नैनीताल में, जो कि हाईएस्ट पॉइंट है नैनीताल का। ये देखिए धीरे धीरे बादल आ रहे हैं दाहिनी ओर से, और यहाँ नैना पीक से जो व्यू आता है नैनीताल का वो इतना प्यारा, इतना सुंदर है कि आपका मन करेगा कि घंटों यहाँ बैठ के इसको देखते रहें। ये देखिए सामने ये जो झील है कितना प्यारा लग रहा है, और ये जो ट्री लाइन है नीचे देवदार और चिरके बहुत ही प्यारे लगते हैं।